फ्रेंड्स, सॉरी फॉर द इनकन्वीनियंस। लास्ट की कुछ वीडियोस में मैंने देखा कि वॉइस का बहुत इशू आ रहा है क्योंकि जो मेरा लैपटॉप है वो सिर्फ 12 मिनट तक ही वॉइस को रिकॉर्ड कर पा रहा है। तो इस वीडियो में मैं आपको कोड में क्या चल रहा है, कोड कैसे काम कर रहा है वो एक्सप्लेन कर दूंगा। आप 1 और 2 वीडियो में आपको सेम वही सब चीज़ करनी है। अगर आपको एक्सप्लेनेशन चाहिए तो आप ये थर्ड वीडियो देख सकते हैं, ठीक है। तो देखिए, मैं आपको एक बार कोड समझा देता हूँ जो मैंने पार्ट 2 वाले वीडियो में लिखा था। सबसे पहले मैं हम लोगों ने क्या किया, हम लोगों ने import system.data.sql क्लाइंट को इंपोर्ट किया। उसके बाद डेटाबेस को कनेक्ट किया। उसके लिए क्या किया, कनेक्शन स्ट्रिंग का यूज़ किया, ठीक है। कनेक्शन स्ट्रिंग आपको कहाँ मिलेगी, यहाँ डेटाबेस पे जाके प्रॉपर्टीज़ में जाके यहाँ पे आपको कनेक्शन स्ट्रिंग मिल जाएगी, ठीक है। उसके बाद मैंने क्या किया, उसके बाद मैंने एक फंक्शन बनाया शो डेटा नाम से। वो फंक्शन क्या करेगा, इस ग्रिड व्यू में डेटा को लेके आएगा, ठीक है। तो उस फंक्शन में मैं क्या लिख रहा हूँ कि सब शो डेटा, ये फंक्शन का नाम है। तो मैंने क्या किया, टेबल को सिलेक्ट किया, उसको एक वेरिएबल में स्टोर कर दिया, सिलेक्ट स्टार फ्रॉम क्रूड। उसके बाद उस क्वेरी को फायर किया, डेटा अडेप्टर का यूज़ किया, उसमें स्टोर किया सीएमडी को। और क्या किया मैंने, डेटा डॉट डेटा सेट में एडीपी डॉट फिल करके डेटा को फिल कर दिया। इसका मतलब क्या है, देखिए इतने का मतलब क्या है, इस दोनों लाइन का मतलब ये है कि जो भी डेटा आएगा मेरे पास, उस डेटा को मैं क्या करूं, जैसे डेटा मतलब कौन सा डेटा, इनपुट बॉक्स में जो भी यूज़र ने डेटा डाला है उसके बाद इंसर्ट किया, तो उस डेटा को यूज़र इसमें फिल कर दे, ठीक है। तो ये इस कोड का मतलब है। और उसके बाद मैंने क्या किया, ग्रिड वन डॉट डेटा सोर्स। ग्रिड वन क्या है, देखिए ग्रिड वन है, इसका आईडी है, ठीक है, इसका आईडी है, यहाँ पे आपको दिख रहा होगा आईडी। तो ये ग्रिड वन है, तो ग्रिड वन डॉट डेटा सोर्स, यानी कि डेटा सोर्स कहाँ से आ रहा है, उसके अंदर डेटा कहाँ से आ रहा है, डीएस डॉट टेबल जीरो में से आ रहा है। डीएस क्या है, डीएस हम फिल कर रहे हैं, लेकिन क्या फिल कर रहे हैं, हम लोग टेबल्स के डेटा को फिल कर रहे हैं, ठीक है। और कौन से टेबल्स के, जीरो इंडेक्स पे जो है, देखिए क्योंकि यहाँ पे मेरे पास एक ही टेबल है ना, क्रूड नाम का। तो बाय डिफ़ॉल्ट ASP.NET में क्या होता है, अगर आपके पास एक ही टेबल है तो उसका इंडेक्स होगा 0, अगर आपके पास दूसरा टेबल है तो उसका इंडेक्स होगा 1। यहाँ पे इंडेक्सिंग काम करती है, ठीक है। उसके बाद ग्रिड वन डॉट डेटा बाइंड, ठीक है, उस डेटा को बाइंड कर दो। और फिर मैंने क्या किया, इस फंक्शन को यहाँ पे कॉल करवा दिया, ठीक है। उसके बाद इंसर्ट क्वेरी कैसे लिखी, इंसर्ट क्वेरी के लिए इस इंसर्ट बटन पे डबल क्लिक किया, तो ये ओपन हो जाएगा, ठीक है, ये ओपन हो जाएगा। और उसके लिए मैं क्या, अब मैं उस क्वेरी को कैसे लिखूंगा, ट्राई एंड कैच के अंदर लिखूंगा, ठीक है। ट्राई के अंदर मैं क्या लिखूंगा, डिम str, इसके अंदर मैं इंसर्ट की क्वेरी लिखूंगा, ठीक है। सेम है सारा प्रोसेस, बस यहाँ पे इंसर्ट की क्वेरी लिखूंगा मैं। तो इंसर्ट इनटू क्रूड, ये टेबल का नाम वैल्यूज। और देखिए यहाँ पे अब हम लोगों ने पैरामीटर्स देने का यहाँ पे एक अलग टाइप है, ठीक है, ASP.NET में। अगर आपको आईडी लिखनी है तो उसके लिए, अगर आपके पास कोई भी नंबर है, आईडी कोई भी नंबर है, तो उसको आपको कैसे लिखना है, डबल इन्वर्टेड कॉमा के अंदर स्टार्टिंग में एंड और एंडिंग में एंड लगाना है, और बीच में जो आईडी है टेक्स्ट आईडी डॉट TEXT कर देना है। उसके बाद एक कॉमा लगा के अब आपको नेम, नेम क्या है, एक कैरेक्टर है। तो कैरेक्टर के लिए हम क्या करेंगे, एक सिंगल इन्वर्टेड कॉमा, उसके अंदर डबल इन्वर्टेड कॉमा, और उसके अंदर TXT अंडरस्कोर नेम, ऐसा सब लिखेंगे। और स्ट्रीम में भी वैसे ही लिखेंगे। उसके बाद मैंने इस क्वेरी को फायर करवा दिया, यानी कि रन करवाया SQL कमांड की मदद से। उसके बाद एक और वेरिएबल बनाया ANS नाम का। उसके बाद कनेक्शन ओपन किया, फिर उस ANS वेरिएबल में एग्जीक्यूट नॉन क्वेरी का यूज़ किया। अब एग्जीक्यूट नॉन क्वेरी क्या करता है, एग्जीक्यूट नॉन क्वेरी हमारे टेबल में से रो को लेके आता है, ठीक है। उसके बाद कनेक्शन को क्लोज किया, मैसेज बॉक्स में प्रिंट करवा दिया इंसर्टेड सक्सेसफुली एंड आंसर, यानी कि जब ओके पे हम क्लिक करेंगे, एक पॉपअप बॉक्स आएगा, उसमें लिखा होगा इंसर्टेड सक्सेसफुली, और ओके का बटन आएगा, ओके पे क्लिक करेंगे तो हमारा डेटा टेबल में स्टोर हो जाएगा। उसके बाद ये शो डेटा को कॉल करवा दिया, ठीक है। और कैच में क्या लिखा, जो भी एक्सेप्शन जनरेट होगा वो EX के अंदर आएगा, और मैंने उसको एक मैसेज बॉक्स के अंदर डाल दिया टू स्ट्रिंग, यानी कि अब एक्सेप्शन किस टाइप में आएगा हमें नहीं पता ना, तो इसलिए हम उसे टू स्ट्रिंग में कर देंगे, स्ट्रिंग में कन्वर्ट कर देंगे, ताकि हमें समझ में आए कि एक्सेप्शन क्या है, ठीक है। तो ये इंसर्ट की क्वेरी है, यही यहाँ से यहाँ तक आपको सेम कॉपी पेस्ट करके अपडेट में लिख देना है, ठीक है। अपडेट में, अब अपडेट के लिए क्या करना है, आपको यहाँ पे जाना है, अपडेट पे डबल क्लिक करना है, तो ये खुल जाएगा आपके पास, ठीक है। ये अपडेट BTN
क्लिक, ये आपके पास अपने आप आएगा। बस ये जो है ना, ये बीच में, ये आपको ऊपर से कॉपी पेस्ट करके यहाँ पे डाल देना है। और मैसेज बॉक्स में क्या लिखना है, अपडेटेड सक्सेसफुली, और यहाँ पे क्वेरी सिर्फ चेंज करनी है। क्वेरी क्या है, अपडेट टेबल नेम सेट नेम इज इक्वल्स टू txt name and stream is equals to txt stream where id is equals to txt id। ठीक है, यहाँ पे सब कुछ सेम, डिलीट में भी सब सेम करना है, वही ट्राई से एंड ट्राई तक कॉपी पेस्ट कर दो। और क्वेरी में क्या लिखना है, डिलीट फ्रॉम क्रूड वेयर id इज इक्वल्स टू जो भी आपने id दिया होगा, और यहाँ पे क्या प्रिंट करना है, डिलीटेड सक्सेसफुली। ठीक है, और सर्च बटन में क्या करना है, उसमें भी सेम ट्राई से एंड तक लिखना है। और क्वेरी क्या लिखनी है, सिलेक्ट स्टार फ्रॉम क्रूड वेयर आईडी इज इक्वल्स टू जो भी आईडी दिया होगा। देखिए सर्च का मतलब क्या है, हम सिर्फ सर्च में ऐसा होता है कि हम सिर्फ एक नंबर डालेंगे और सर्च पे क्लिक करेंगे तो जो भी इनपुट बॉक्स है वो ऑटोमेटिकली फिल हो जाएंगे, यानी कि वो सर्च हो गए। ठीक है, तो वहाँ पे मैं क्या करूँगा, देखिए क्वेरी लिखा मैंने, उसके बाद उसको रन करवा दिया, यानी कि फायर करवाया। अब यहाँ पे एक न्यू फंक्शन का यूज़ होता है, वो है एसक्यूएल डेटा रीडर। डेटा रीडर क्या करता है, डेटाबेस में से डेटा को रीड करता है। ठीक है, इसके पहले हम क्या यूज़ कर रहे थे, इसके पहले हम यूज़ कर रहे थे डेटा अडेप्टर का यूज़ कर रहे थे, है ना। यहाँ पे डेटा अडेप्टर का यूज़ कर रहे थे, और यहाँ पे क्या यूज़ कर रहे हैं, डेटा रीडर का। कनेक्शन ओपन करेंगे, फिर उसके बाद एक लूप चला देंगे, डेटा को प्रिंट करवा देंगे। यहाँ पे cmd डॉट एग्जीक्यूट रीडर, इसके ऊपर क्या हो रहा था यूज़, एग्जीक्यूट नॉन क्वेरी, और यहाँ पे यूज़ होगा एग्जीक्यूट रीडर। बाकी सब कुछ सेम, वाइल लूप चालू करेंगे, वाइल लूप बंद करेंगे, dr डॉट रीड, रीड भी एक फंक्शन है। ठीक है, और txt डॉट नेम अंडरस्कोर नेम डॉट टेक्स्ट और txt अंडरस्कोर स्ट्रीम, यानी कि दोनों टेक्स्ट बॉक्स में डेटा को फिल करवा देंगे। फिर लूप बंद, अपना कनेक्शन क्लोज, और एक्सेप्शन जो है उसको मैसेज बॉक्स में शो करा देंगे। ठीक है, इसको मैं आपको करके बताता हूँ कि ये कैसे काम कर रहा है। ठीक है, सेव करेंगे, रन करने के लिए आपको क्या करना है, आपको डिज़ाइन पे आना है। देखिए मेरा पहले से रन हो रहा है तो मैं इसे स्टॉप कर लेता हूँ और वापस से एक बार रन करता हूँ। ठीक है, रन करने के लिए यहाँ पे ग्रीन बटन है, तो वहाँ पे मैं जाऊँगा। देखिए एक मैं डेटा इंसर्ट करता हूँ, ठीक है, 2, और यहाँ पे मैं लिखता हूँ अक्षय कुमार। ठीक है, अक्षय कुमार, और स्ट्रीम में लिख देता हूँ BCA। ठीक है, अक्षय कुमार ने BCA किया। अब मैं इसको इंसर्ट करवा दूंगा। देखिए ओके पे मैं जब क्लिक करूंगा तभी डेटा यहाँ पे फिल होगा। ओके, देखिए आ गया, है ना। अब अगर मुझे अक्षय कुमार को अपडेट करके कुछ और लिखना है, जैसे कि शाहिद कपूर, शाहिद कपूर, और अपडेट पे मैं क्लिक करूंगा तो क्या होगा, देखिए अक्षय की जगह शाहिद कपूर हो गया। अगर मुझे इस कॉलम को ही डिलीट करना है तो मैं क्या करूंगा, ये तो सिलेक्टेड ही है ना, बाय डिफॉल्ट 2 सिलेक्टेड है, तो मैं डिलीट पे क्लिक करूंगा और डिलीट हो गया। ठीक है, अब सर्च में क्या करना है, देखिए मैंने खाली यहाँ पे सब खाली कर दिया मैंने। ठीक है, पूरा टेक्स्ट बॉक्स खाली कर दिया, और मैं यहाँ पे लिखता हूँ सिर्फ 1। आईडी आईडी तो होनी चाहिए, आईडी से ही तो वो सर्च करेगा। फिर सर्च पे क्लिक किया, देखिए यहाँ पे दोनों वैल्यूज आ गई, तो ये सर्च हो गया। ठीक है, तो यही था अपना पूरा ASP.NET में एक वेबसाइट जिसमें हम क्रूड ऑपरेशन को परफॉर्म कर सकते हैं। ये कॉलेज यूनिवर्सिटी प्रैक्टिकल एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत इंपॉर्टेंट है, ये पूछ सकते हैं आपसे। ठीक है, तो आई होप आपको सब कुछ समझ में आया होगा। अगर कोई भी डाउट है तो आप मुझे कमेंट में पूछ सकते हैं। ठीक है, थैंक्स फॉर वॉचिंग दिस वीडियो, बाय बाय।